हेलो दोस्तों, मैं हूं सपन महतो और आप लोग देख रहे हैं एनिमल और बर्ड फार्म लवर चैनल। दोस्तों, आज मेरे फार्म का 15 डे है। देख पा रहे चूजे भाग दौड़ कर रहे हैं चारों तरफ से। जगह मैंने बढ़ाया है। ये चूजे देख पा रहे हैं आप लोग, बहुत मस्त है। ठीक है ना, चूजे देख पा रहे हैं आप लोग। तो आज मैं बताऊंगा 15 डे में मैं क्या क्या चेंज किया हूँ और क्या क्या मेडिसिन अगले रात को मैं दूंगा। फुल डिटेल्स डे का आज मिलेगा 15 डे का। ठीक है ना। और चीज़ें मेरे ग्रोथ देख पा रहे हैं आप लोग, कितने अच्छे कर रहे हैं। सब चीज़ें लगभग एक ही है, एक ही साइज की है। देखो, इसका मतलब रिजल्ट भी बढ़िया आएगा। ठीक है ना। तो आज मेरा 15 दिन में कितना चीज़ें मर गया ये भी दिखाऊंगा आप लोगों को और बताऊंगा भी। 15 दिन में को मेरा 25 चीज़ें मर गया अभी तक 15 दिन में ही। ठीक है ना दोस्तों। इसका कारण आप लोगों को पता ही है, क्योंकि ठंड के टाइम है, टेम्परेचर मेंटेन नहीं कर पाता हूँ मैं। मेरे फार्म देख पा रहे आप लोग, कच्चा फार्म है। ठीक है ना, इसलिए प्रॉब्लम और दिक्कत आती है यार। चीज़ें टेम्परेचर मेंटेन करने जाता हूँ तो एसाइटिस बीमारी आ जाता है, इसलिए थोड़ा मोटालिटी हो जाता है। आगे मोटालिटी नहीं होगा ऐसा लग रहा है, क्योंकि सब चीज़ अभी मस्त है यारो, अच्छा ग्रोथ हुआ है। आज मैं रात को चीज़ों को देने वाला हूँ नेप्रोटेक, क्योंकि एसाइटिस बीमारी ठंड के टाइम में आ रहा है यार। एसाइटिस बीमारी ऑक्सीजन की कमी और एमोनिया गैस ज़्यादा हो जाता है तो एसाइटिस बीमारी आ जाता है हमें। तो इसका ध्यान आप जरूर रखें, क्योंकि ये पर्दा इतना भी मत गिराइए कि चीज़ों को प्रॉब्लम आ जाएगा रात भर। ठीक है ना। चीज़ें ऑक्सीजन